अरे अरे ये कौन है जो पैदल जा रहा है? अरे रामू तू पैदल क्यों जा रहा है यार? थू, ये देख मैंने बाइक खरीदा है। हा हा हा। मोतीलाल तूने अच्छा नहीं किया है मेरा अपमान करके। ये मोतीलाल जब से अमीर बना है ना तब से इसका बहुत ज्यादा तेवर बदल चुका है। लेकिन नहीं और नहीं, मैं इसका अपमान नहीं सहूंगा रोज का रोज। आज मैंने अपना सारा जायदाद बेच दिया है इस गाड़ी को बनाने के लिए। ये गाड़ी बनाने के बाद मैं मोतीलाल के पास जाऊंगा और उसका अच्छे से अपमान करूंगा। मैं गरीब हूँ तो क्या, मेरा भी बहुत ज्यादा इज्जत है। और वो मोतीलाल के साथ जब भी मेरा मुलाकात होता है तभी मेरा मजाक उड़ाता है वो। लेकिन नहीं और नहीं, इस बार से मैं उसका ही मजाक उड़ाऊंगा जब मेरे सामने वो आएगा। मैंने इस गाड़ी को बनाने के लिए मेरा सारा जायदाद बेच दिया है। अब आप ही मेरा भरोसा हो। अगर आप एक लाइक और सब्सक्राइब करते हैं तो फिर मेरा जायदाद को फिर से मैं दे सकता हूँ। आपको तो क्लिक ही करना है, लाइक और सब्सक्राइब कर दो यार। अरे मेरा गाड़ी तो बन चुका है, अभी मोतीलाल के पास जाता हूँ। ये देख मोतीलाल, मेरा गाड़ी तेरे से बहुत ज्यादा अच्छा है।